6 जून 1984 का दिन करीब, तो वो दिन में जो याद भी करते हैं तो रूह कंब जाती। ज्यों ज्यों समा बीतता गया हालात तलख होंदे रहे, दुखांत कई वापरे, पिंड वालिआं ने उस समय नूं अपने तरीके नाल चलाया। जदों सरकार ने यह वेख्या कि अंदर जो कुछ हो रहा है उन्हों टोन ले, उन्होंने गोलीबारी का सहारा लैके ये पता कर लिया कि कितने कितने की है। 3 से 4 तरीक की रात को सरकार वालों हुक्म होया कि ऑपरेशन कर दिता जाए। 3 से 4 रात को शुरू किया गया, जिहड़ा 8 तरीक तक चलता रहा। तकरीबन 6 तरीक नूं खत्म हो गया सी, पर 8 तरीक तक उहदे जिहड़े निशान सीगे उह अजे भी कायम सीगे। इस करके मेरी हर तस्वीर दे विच कोई ना कोई दर्द भरी कहानी भी है। जिहड़ी तस्वीरां मैं खिंचीआं ने उह बोलदीआं ने, उहदे विच इतिहास नज़र आउंदा। जे तुसीं जिहड़ी तस्वीर बोलदे ही नहीं, तुहाडे नाल गल्लां नहीं करदी, उह तस्वीर कहिण दा रुतबा नहीं रख सकदी। डेड बॉडीआं जिहड़ियां ने उह नहीं, उहदा दी कोई गिनती नहीं हुंदी, आम बंदे नूं पता ही नहीं हुंदा। ਜਿਹੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਫੈਲਾਈਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਸਾਰਾ ਕਿਉਂ? ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਜਦੋਂ ਹੋਇਆ ਸੀ ਉਦੋਂ ਹੋਰ ਜਨਤਾ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਬਾਹਰੋਂ ਵੀ ਇੱਥੇ ਨਤਮਸਤਕ ਹੋਣ ਵਾਸਤੇ ਸੱਚਖੰਡ ਸ਼੍ਰੀ ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਲੋਕ ਆਏ? ਨਹੀਂ, ਉਸ ਦਿਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਦਾ ਸ਼ਹੀਦੀ ਗੁਰਪੁਰਬ ਸੀਗੀ, ਸੰਗਤ ਨੇ ਆਉਣਾ ਹੀ ਸੀਗਾ। ਅਤੇ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਸੰਗਤ ਆਈ ਉਹ ਇੱਥੇ ਫਸ ਗਈ ਹੈ, ਅਤੇ ਉਹ ਉਸ ਪੇੜ ਚੜ੍ਹ ਗਈ ਹੈ। ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੱਲਾਂ ਉੱਠਦੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਦੇਖਿਆ ਗਿਆ ਸੀ, ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਉੱਥੇ ਸੇਵਾਦਾਰ ਆ, ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਬਾਹਰੋਂ ਸੰਗਤ ਆਈ ਆ, ਹਰ ਇੱਕ ਉੱਤੇ ਧਾਪ ਤੋਂ ਗੋਲੀ ਚਲਾਉਂਦੀ ਗਈ ਸੀ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਵਾਕਿਆ ਨਹੀਂ, ਗੋਲੀ ਜਿਹੜੀ ਚੱਲਦੀ ਹੈ ਉਹ ਧਰਮ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਦੀ ਕਿਸੇ ਦਾ, ਕੋਈ ਹਿੰਦੂ ਹੈ, ਸਿੱਖ ਹੈ, ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੈ, ਅਤੇ ਨਾ ਹੀ ਗੋਲੀ ਨੇ ਪਹਿਚਾਨਣਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਉਹ ਕਿਸੇ ਦਾ ਯਾਰ ਵੀ ਹੈ। ਕਿ ਮੈਂ ਮੇਰੀ ਫੈਮਿਲੀ ਨੇ ਦੇਸ਼ ਲਈ ਬੜਾ ਕੁਝ ਕੀਤਾ, ਜਾਨਾਂ ਵਾਰੀਆਂ, ਅਸੀਂ ਪਿੱਛੇ ਨਹੀਂ ਹਟੇ। ਅਤੇ ਬੜਾ ਅਫਸੋਸ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਸਮਾਜ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮੀਆ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਦਾ ਹੋਵੇ, ਚਾਹੇ ਕਿਸੇ ਸੰਸਥਾ ਦਾ ਹੋਵੇ, ਕਿਸੇ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਹੋਵੇ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਆ ਕੇ ਪੁੱਛਿਆ ਦੱਸੋ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ। ਲੱਗਦਾ ਨਹੀਂ ਕਿ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਪੁਰਾਣੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਸਨ ਉਹ ਵਿਰਸਾ ਸਾਂਭ ਕੇ ਰੱਖਦੇ ਸਨ, ਅੱਜ ਵਿਰਸਾ ਵੀ ਹੱਥੋਂ ਨਿਕਲ ਗਿਆ। ਆਪਣੇ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕੀ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਕਿੰਨੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਘੱਟ। ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਸੰਤਾਪ ਇਹੋ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸੰਭਾਲਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਵਿਰਸੇ ਨੂੰ ਸੰਭਾਲਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਜਿਹੜਾ ਵਿਰਸਾ ਸੰਭਾਲਣ ਯੋਗ ਸੀ ਅਸੀਂ ਉਹ ਸਾੜ ਦਿੱਤਾ। 6 ਜੂਨ 1984 ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਕਾਨ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਸ਼ਹਾਦਤਾਂ ਹੋਈਆਂ, ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਹੋਇਆ। ਜਦੋਂ ਵੀ 6 ਜੂਨ 1984 ਦਾ ਦਿਨ ਕਰੀਬ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਰੂਹ ਕੰਬ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਇਹ ਸੋਚ ਕੇ ਕਿ ਕੀ ਕੁਛ ਹੋਇਆ ਸੀ ਉਦੋਂ। ਕੁਝ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਾਣਕਾਰੀ ਅਸੀਂ ਸਾਂਝੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸਤਪਾਲ ਦਾਨਿਸ਼ ਜੀ ਮੌਜੂਦ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਉਸ ਸਮੇਂ ਮੌਜੂਦ ਸਨ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਘਟਨਾ ਵਾਪਰੀ ਸੀ। ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਡੇਲੀ ਪੋਸਟ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਜੀ, ਅੱਜ 6 ਜੂਨ 1984 ਦਾ ਦਿਨ ਕਰੀਬ ਹੈ, ਤਾਂ ਉਹ ਦਿਨ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਯਾਦ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਰੂਹ ਕੰਬ ਜਾਂਦੀ ਹੈ? ਬਿਲਕੁਲ ਕੰਬ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਜੀ। ਇਹ 6 ਜੂਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਨਾ, ਇਹ 6 ਜੂਨ ਨੂੰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਵਾਪਰੀ, ਇਹਦਾ ਜਿਹੜੀ ਬੁਨਿਆਦ ਰੱਖੀ ਗਈ ਉਹ 1978 ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖੀ ਗਈ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਜਿਹੜਾ ਮਾਹੌਲ ਸੀ ਉਹ ਤਲਖ ਹੁੰਦਾ ਰਿਹਾ, ਨਵੇਂ ਨਵੇਂ ਜਥੇਬੰਦੀ ਆ ਗਈਆਂ। ਸੰਤ ਜਰਨੈਲ ਸਿੰਘ ਪਿੰਡ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਉਸ ਸਮੇਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਚਲਾਇਆ। ਬਾਬਾ ਠਾਰਾ ਸਿੰਘ ਅਤੇ ਭਾਈ ਮਨੀਕ ਸਿੰਘ ਦੀ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸੰਤ ਜਰਨੈਲ ਸਿੰਘ ਹੋਣਾ ਨੇ ਮੋਰਚਾ ਲਾਇਆ। ਮੋਰਚਾ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਧਰਮਯੁੱਧ ਮੋਰਚੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਉਂ ਜਿਉਂ ਸਮਾਂ ਬੀਤਦਾ ਗਿਆ ਹਾਲਾਤ ਤਲਖ ਹੁੰਦੇ ਰਹੇ, ਦੁਖਾਂਤ ਕਈ ਵਾਪਰੇ। ਉਹਨਾਂ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਈ ਕਾਨ ਹੋਏ, ਕਈ ਕੁਝ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੌਜਵਾਨ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਐਲੀਮੀਨੇਟ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ
आपसी तनाव भी देखने को मिले तो ये तनाव जड़ा सीगा हौली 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 पहली जून जून नूं ज़्यादा होया जो सरकार ने यह वेख्या कि अंदर जो कुछ हो रहा है उसनों टोन लई गोलीबारी की तो सरकार की अपनी व्यौंत होंदी है हर जथेबंदी की हर सरकार की चाहे वह किसी देश की भी हो जिथे कोई वापर रहा वह उन्होंने वॉच करना जरूरी होंगे उन्होंने टोन लई उन्होंने गोलीबारी का सहारा लैके ये पता कर लिया कि कितने कितने की है सब तो पहला शहीद भाई बेंगा सिंह होए ने 3 ते 4 तरीक की रात को सरकार वालों हुक्म होया कि ऑपरेशन कर दिता जाए तो 3 ते 4 रात को शुरू किया गया जिहड़ा 8 तरीक तक चलता रहा तकरीबन 6 तरीक खत्म हो गया सी पर 8 तरीक तक वो जो निशान से अजे भी कायम सके क्योंकि उन्होंने जड़ा समान सी जड़ा मलबा सी जड़ी गोलीबारी की गई सी कुछ लाशा सी उन्होंने हटाने लई सरकार ने सारा सिस्टम बनाया क्योंकि वो अगले दिन 7 या 8 तरीक को इंदिरा गांधी ने आना सी उस तो बाद ज्ञानी जैल सिंह आए सी गल इत कट्ट लगा आप इतों फिर शुरू करा नाल थोड़ा यह दस दो क्योंकि आप दिखाते रहिए अपने दर्शकों कि यह जो तस्वीर तुम्हें पुरानी रखी हुई कह दी कौन कौन ने थोड़ा यह दस दो फिर आप उतो ही गल शुरू कर दी ये तस्वीर है ये सन जरनैल सिंह के सलाहकार सारे उस जमाने के ने अमरजीत सिंह चावला रजेंद्र मेहता भाई अमरीक सिंह ममजीत सिंह मनजीत सिंह हरविंदर संधु जिन्हों कतल करता गया वह विरसा वलटोआ तो हरविंदर गिल ये इस वेले पट्टी के सबका MLA रहे ने यह सारी जड़ी है जथेबंदी स्टूडेंट फेडरेशन की है कि जी संत सी तो अचक बाहर ने चंगे ने जिदा के भी ने अच्छा पुरानी यादा जड़िया ने सामभ के रखी हुई ने घाटे जोड़े पै गए पूरे नहीं हो सकते पर इन्ना वा कि तस्वीर में कुछ ऐसे पल कैद किए ने जो हमेशा याद दिलाते कि उदो की होया तो इंदिरा जा गांधी तो असं फिर उत्थे आने की होया तस्वीर जड़िया भी ने जो सफर इंदिरा गांधी का करना से वेखना से वेख के चले गए मैं तस्वीर की गल करता जड़िया तस्वीर मैं खिंचिया ने बोल दया ने इतिहास नज़र आता है जे तुसी जड़ी तस्वीर बोलती नहीं तुहाडे नाल गल्लां नहीं करती वह तस्वीर कहन दा रुतबा नहीं रख सकती इसे करके मेरी हर तस्वीर दे विच कोई ना कोई दर्द भरी कहानी भी है करैक्टर भी है वखरे वखरे जड़े रवायती लीडर ने वह भी ने ते जो दुखांत होया वै उहदे विच भी उन्हां दीआं तस्वीरां भी मैं खिंचन की कोशिश की है गया कोशिश की गई अपने वो पिक्चराइज किया वे क्योंकि मैं बींग जर्नलिस्ट मैं कब करता रहा उस वे पंजाब का सीगा रिपोर्टर तो गतिविधियां शुरू हो गई सी ये जो सरकार ने खोलिया 26 तरीक न जरा नॉर्मल होया वै 26 तरीक तो बाद नॉर्मल रहा वै तकरीबन उस तो बाद संत सिंह ने श्री अकाल तख्त साहब नवा बनाया जड़ा कि उस वेले दी लीडरशिप नूं कबूल ना होया उन्हूं फिर दोबारा सरबत खालसा बुला के उन्हूं डिसऑन किया गया सारा कुछ रेस टू ग्राउंड करके एक अपनी तर्ज का जड़ा अजकल मौजूद है उन्हूं बना दिता गया जड़ा कि बिल्कुल पुरातन नालों वखरा सीगा अंदर भी सारा चेंज करता गया कोई नकाशी नहीं कोई कुछ नहीं वाला भी जड़ा सीगा फ्रंट एलिवेशन वो भी काफ़ी चेंज होया अच्छा भाई साहब जिस तरह मैं दसदा पे 6 जून हर एक पता कि 6 जून बहुत कुछ होया सी जी साजिशा सी एक 26 तरीक तो एक तुम कह रहे कि सारा कुछ हो गया पर पहला 1 जून की होया सी 2 की होया सी किस तरीके नाल तैयारियां शुरू की सी उतों समय की सरकार नहीं समय की सरकार तो पब्लिक नाल नहीं लैंदी वो तो तैयारियां
पर्दे पिछे जी होंदिया ने सामने सामने कुछ नहीं आया, सामने सिर्फ पहली तरीक जो बंदा अंदर शहीद होया वो सामने आया। उस तो बाद जी कोई भी ऑपरेशन होगा किसी मुल्क च भी हो अपना उन्होंने व्योतपत्ति होंगी है, उन्होंने अपने तरीके किया हों, बाकी जड़ियाँ पर्दे पिछे जड़ियाँ गल्लां बातां होंदियां ने वो तो अज के लीडर ज दस सकते हैं ज सरकार दस सकते। अच्छा कितनियां क डेड बॉडियां जड़ियाँ ने निकलियां? नहीं उदा दी कोई गिनती नहीं होंगी, आम बंदे नूं पता ही नहीं होंदा, ते जड़ियां गल्लां फैलाइया जा रही ने वो सारा झूठ है। मैं कोई गिनती नहीं की, मैं सिर्फ जिहड़ा मलबा सीगा वो जो उन्होंने चुकया वो विच्चों जड़ियां स्कल वगैरह निकलियां ने वो 25-30 होणगियां, हाँ डीकंपोज होईयां ही बंदे अंदर जो ऑपरेशन वेले की होया वै उहदा सरकार नूं पता वै। अच्छा ऑपरेशन जो होया सी उदो होर जनता भी जिहड़ी आ पंजाब तो बाहरों भी इत्थे नतमस्तक होने वास्ते सचखंड श्री हरिमंदर साहब लोग आए? नहीं उस दिन गुरु अर्जन देव जी का शहीदी गुरपुरब सी, संगत ने आना ही सीगा ते जरूरी है कि जिहड़ी संगत आई वो इत्थे फस गई है ते वो उस पेड़ चढ़ गई है। ऑपरेशन जिस तरह गल्लां उठदियां ने कि कोई किहे नूं नहीं देखिया गया सी, चाहे कोई उत्थे सेवादार आ चाहे कोई बाहरों संगत आई आ, हर एक उत्ते ताप तोड़ गोलियां चला दी गई सी, कोई इस तरह का वाकई होया? नहीं गोली जो चलती है वो धर्म नहीं पुछती किसी का, कोई हिंदू है सिख है मुसलमान है तो ना ही गोली ने पहचानना होंदा कि वह किसी का यार भी है। गोली गोली होंदी चलती है और उस रेंज दे विच कोई भी आ सकदा है। बिल्कुल। अच्छा भाई साहब अपने बारे थोड़ा इतिहास अपना दसो भी उदो तुहाडी उम्र किन्नी सी, तुहाडे पिता जी तुहाडे दादा जी उदो किस तरह से? मैं विरसे नाल जुड़िया होया, सिख विरसे नाल सिख आर्ट नाल, मेरे ग्रैंडफादर भाई ज्ञान सिंह नकाश जिन्होंने सारी हयाती श्री हरिमंदर साहब की विखे नकाशी की, अकाल तख्त की, तो 1932 तो पहला जिन्ना तक जिन्ना भी काम से उन्हों का बढ़िया होया। उन्हों तो बाद मेरे ग्रैंड फादर जी एस सोहन सिंह भी सारी उम्र सिख धर्म दियाँ सिख गुरुआ दियाँ सिख गुरबाणी दियाँ पेंटिंग्स बनाते रहे ने, तो उन्होंने नाल मैं भी करता रहा, मेरिया पेंटिंग भी वर्ल्ड वाइड ने, काफ़ी मेरिया पेंटिंग्स बाहर ने, मेरिया इतने म्यूजियम च भी ने, दिल्ली म्यूजियम च भी ने, ते मेरे मेरा बेटा गुरमुखी पंजाबी दी जड़ी है गुरबाणी दी कैलीग्राफी करता ते वो मेरे नाल ज़्यादा पापुलर सारे वर्ल्ड विच। ते एक दूजी गल मैं हो दसन लगा कि मैं मेरी फैमिली ने देश लई बड़ा कुछ किया, जाना वारियां मेरे ताया जी 1919 दे विच जो उन्होंने उम्र तकरीबन 17 साल की सी, 1919 अंग्रेज वेले गोलीकांड के शहीद हो गए सन, तो मेरे ब्रदर इन लॉ नू दिल्ली दे विच आफ्टर इंदिरा गांधी राइट्स दे जड़ा होया सिख विरोधी उहदे विच 17 साल की उम्र के विच उहदे गल च टायर पा के हजोब ने उन्हां नू मौत दे घाट उतारिया। जी मैं देश लई मेरी फैमिली ने देश लई कुरबानी की है तो मैं सिख धर्म लई भी कुरबानी तो असीं पिछे नहीं हटे। तो बड़ा अफसोस होंदा है कि जिहड़ा समाज है जिहड़ी अजकल दा जिहड़ा इंतजामिया है चाहे वह गुरद्वारियां दा होवे चाहे किसी संस्था दा होवे किसी सरकार दा होवे, किसी ने नहीं आके पुछया दसो किस तरह है। क्योंकि मैं तकरीबन 5 साल तो मैं ब्रेन स्ट्रोक नाल पीड़ित हाँ, मैं कोई काम नहीं कर सकता तो मेरी बांह नहीं चलती, मेरा मैं रोटी खा भी खाना मेरे को नहीं हुंदा, तो मैं ना काम ना करा तो मेरे को पैसे भी नहीं गए, बस इदा ही कुछ सज्जन मित्र मदद कर देंगे ने जिन्ना को मेरा गुजारा हो जाता जाता सिस्टम सजना मित्रा दे सिर दे उत्ते चली जांदा। बिल्कुल गुरु रामदास बैठा है, गुरु रामदास जड़ी है उन्होंने कृपा की जाती है करी जा रहे है, पर समाज ने वो नहीं हटाया। हुण ताजी गल हैगी है पिछे जे इन्होंने जस्सा सिंह रामगढ़िया दा बड़ा वड्डा एक समागम किया सारी कौम ने,
पंडाल लाए गए, लखा करोड़ा रुपये उत्ते यूज किए गए। बीके रामगढ़िया एक पेंटिंग जी पिता जी ने बनाई हुई सी जस्सा सिंह रामगढ़िया की, सब तो पहला पेंटिंग उन्होंने होल्डिंग ला के उतो गु जी एस सोहन सिंह थले जो सिग्नेचर से उड़ा दते, तो थले पता नहीं कहड़े कहड़े बंदे जिन्होंने कोई जानता नहीं उन्होंने तस्वीर ला दी। ऐसा लगता नहीं कितना कि पुराने जोड़े लोग सन वो विरसा सामभ के रखते सी, अज विरसा भी हथों निकल गया, अपने नौजवानों को पता ही नहीं है कि होया सी, किनिया कुर्बानियां दित्तियां ने पता ही नहीं है, बहुत घट। सब तो वड्डा संताप यह है कि असी अपने आप को संभालिया ही नहीं, असी अपने विरसे को संभालिया ही नहीं, जड़ा विरसा संभालन योग सी असी वो साड़ दिता जी, जो रोड़ दिता। ईवन जड़े प्राथन गुरु ग्रंथ साहब के सरूप से उन्होंने बड़ी वधिया पेंटिंग्स बनिया हुई सीगियां, वो ओल्ड बेड़ा समझ के उन्होंने इन्हों का संस्कार कर दिता, उन्होंने सामना चाहिए। इतों तक के मैं जी ताजी गल है 84 के जो एक बेड़ दे विच गोली वजी है, वो गोली कढ के जड़े अज दे अजोके प्रबंधक ने वो गोली कढ के वो बेड़ नूं रिपेयर कर दिती, तो गोली नूं रख के प्लेट दे विच उन्हूं मत्था टेकी जांदे ने। तो ये सब तो वड्डा इस तो वड्ड संताप की होवे, वो बेड़ जिहड़ी है जिहड़ी रहिणी चाहीदी है, वो एक एक जड़ा वो मेरा उस वे मन बड़ा होया होया, मैं वो जड़ा एक सपूत सीगा जड़ा विद्रोह का अत्याचार का उन्होंने इन्होंने मिटा दिता, जड़ा नहीं सी होना चाहिए, जड़ा मतलब कि याद रखने वाली चीज़ सी आइटम, वो सरकार ने रल के इन्होंने पता नहीं की किया, वो तुसी भी वेख सकते हो, तुसी भी उन्होंने खिंचो गोली नूं दुखी है मत्था ही टेकी जाते हैं, पता नहीं की लोगों की मत कितने हुई हुई है, तो जी रखनी चाहिए सी रखी नहीं, पर असी कोशिश करते पे हैं। बेटे का भी शौक है, तकरीबन 1907 दी जिहड़ी तस्वीरां ने उस वेले दियाँ दरहां दा मंदर साहब दियाँ जां होर जिहड़ियां पंजाब दे गुरद्वारे जां पाकिस्तान दे कुछ इहो जिहे गुरद्वारे जिहड़े पुरातन 1919 दे विच खिच्चे होए, उस तो बाद 1923 तक जिहड़े सी उह इकट्ठे करन दी कोशिश कर रहे हैं, इकट्ठे किते भी है बाहर भी भेजे ने सारे, तो वो जिहड़ा विरासत है वो असीं भुल नहीं सकते, वो साडे नाल ही जाऊगी। सो बिल्कुल बहुत बहुत धन्यवाद, खास चर्चा की है उस समय की चर्चा की है, आने वाला समा किस तरह दी चर्चा की है, नौजवान किधर नू चलते जा रहे, नौजवानों पता कि होया किसी साढ़े जिहड़े बजुर्ग ने उन्होंने की कुछ किया विरसा जिंदा रखने वास्ते, किनिया शहादत दित्तियां, शायद अनभोल हो चुके ने नौजवान, पता नहीं है कुछ भी की हो रहा, पर साडा फर्ज जिहड़ा है वह आप लगातार निभाते रहेंगे, पल पल की याद जिहड़ी पुरानी यादा ने पल पल का जिहड़ा विरसा है वो तुहाडे नाल सांझा जरूर करते रहेंगे। 6 जून 1984 में की होया सी, किस तरीके नाल होया सी, इस सारी गल जिहड़ी तुहाडे नाल सांझी कीती है। कैमरामैन विशाल दे नाल सुखचैन सिंह, डेली पोस्ट पंजाबी, अमृतसर।